एक बार की बात है, एक मेहनती किसान अपनी फसलों को बचाने के लिए संघर्ष कर रहा था। बंदर अंदर आता है, लेकिन एक शरारती बंदर के तो कुछ और ही प्लान थे। किसान बंदर को देखता है। अरे, ये मेरा खाना है। बंदर, शेयरिंग ही कैरिंग है ना? मजेदार पीछा। किसान बंदर के पीछे भागता है। बंदर पेड़ों के चारों ओर झूलता है, किसान कीचड़ में फिसल जाता है। पीछा जारी था, लेकिन बंदर बहुत चालाक था। ट्विस्ट एंडिंग। बंदर अचानक मक्का गिरा देता है और किसान के लिए केला ले आता है। लो किसान, केला तुम्हारे लिए, मक्का मेरे लिए। किसान, डील, दोस्ती। और इस तरह किसान और बंदर पक्के दोस्त बन गए, थोड़ी सी फूड डिप्लोमेसी से।